ऐसा नहीं कि लोग लड़के परेशान हैं, लड़कियां भी परेशान हैं और अपने अपने तरीके से मधुर से ये लोग तरीके निकालती हैं। एक लड़की ने इसको बोला था BDSM करूंगी, है ना, साथ में इसको लेके गई रूम पे, बांध के खूब मारा, खूब मारा, लाठी डंडा यूज कर दिया उसने और भाग गई मार के। ये तब भी लेटा है कि और कुछ नहीं होगा क्या।